वेरी गुड। थोड़ा सा इसकी तोतली भाषा में मत जाएगा, थोड़ा सा इसकी टंग वो है, लेकिन बच्चे का मेमोरी पावर बहुत अच्छा है। हाँ, उसका नाम है वनसाइसा। वेरी गुड। वनसाइसा पोयम का नाम है वनसाइसा। स्टार्ट करो बेटा। वनसाइसा अ लिटिल बर्ड कम हॉप हॉप हॉप। I cried little bird. Will you stop stop stop? I was going to the window to say how do you do? But he shook his little tail and away he flew. Very good. और वो उड़ गई अपनी पूंछ हिला के। पूर्ण छोटे छोटे एकल भावों को समेटे हुए, लेकिन वो बच्चों के मनोविज्ञान पर कितना गहरा असर छोड़ सकती हैं, इसका उदाहरण आपने इन बच्चों के द्वारा देखा जो कि कक्षा 1 के हैं। मुश्किल से 5-6 वर्ष की इनकी उम्र होगी और किस आत्मविश्वास के साथ उस कविता से खुद को जोड़ पा रहे हैं।